वेलकम बैक गाइस। आप देख सकते हो, अरे यार ये काम कर रहा है, एक मिनट। आप देख सकते हो कि मुझे पूरा बीमारी ने कम कर दिया। तो आज मैं पूरा दिन, आज मुझे बुखार तो नहीं आज, पर मैं बहुत ही अंडर एनर्जी फील कर रहा हूँ। बट वी हैव टू व्लॉग। सो आज कुछ इतना है नहीं व्लॉग में। इफ़ यू डोंट वांट टू गेट बोर्ड, यू कैन गो एंड कम टुमारो अगेन। It's very important to achieve anything. You have to be healthy. अगर तुम्हारा हेल्थ में ध्यान नहीं रखोगे ना, तो मज़ा नहीं है वो करने में। आपको पता है, ये पूरा हफ्ता में ज़िंदगी में सॉरी, ये पूरा हफ्ता में ज़िंदगी काट रहा था, बिता नहीं रहा था। सुनो, समझ गया मैं क्या बोल रहा हूँ? कट रही थी बस ज़िंदगी। आई वॉज नॉट लिविंग। क्या प्रॉब्लम है? आई एम हियर। भाई साइकिल की तो वहाँ अरे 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 इधर क्या कर रहा है? अरे बाप रे, अरे बाप रे, एटीट्यूड। ये क्या एटीट्यूड है वाजिद? इसका रेट बढ़ गया है ना। रेट बढ़ गया? कितना? 30 रुपए से 50? 30 रुपए से 50 रुपए। थकला है। कहाँ है भाई अपन? हम लोग ये डीमार्ट देख रहे हो? डीमार्ट के सामने ही है क्या? पवित्र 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 बराबर पढ़ा रहे मैंने पहली आगे बार। बढ़ो, आगे काल- पढ़ो। नहीं आता भाई। काल निर्णय। तो अभी ये स्क्रू नहीं निकल रहा है। तो अभी वो वेल्डिंग करके निकालेंगे दोनों स्क्रू, क्योंकि वाजिद से तो हो नहीं रहा। गणपति बघत राहा बघत राहा ना. काय नव्हतं फक्त रात्रीचं जरा झोपल्यावर चंद्र तारे दिसतात. आता तू झोपलेला थोडी आहे. मुझे बोलने भी प्रॉब्लम हो रहा है, ज़रा सा सांस लूँ तो खांसी आ रही है। वैसे स्कूटर तो बन गई है, देखो, और उसको धोना है। तो उसके पहले मैं देखा कि थोड़ा टाइम अपना सनडाउन का है, तो थोड़ा सा क्यों ना फिर हम टाइम लैप्स ले ले। पर ये देखो, नसीब देखो। छूट गए।
जस्ट अभी बाइक लाई है मैंने। वो ये बहुत लोग बोल रहे हैं कि मैं पतला हो गया, काला हो गया। अरे पतला नहीं होऊंगा, काला नहीं होऊंगा तो क्या होऊंगा। पूरा एक हफ्ता मैं स्ट्रगल कर रहा था मेरे बॉडी के साथ। अभी मैं पूरा ठीक नहीं हुआ हूँ, खांसी तो है मुझे अभी भी, पर ठीक है। शायद बादल के पीछे छुप गया रहेगा। हाँ, चलो मैं फाइनली बोल सकता हूँ। अरे हाँ, चलो मैं फाइनली अभी बोल सकता हूँ कि मैं ठीक हो चुका हूँ। बस एनर्जी लो रहती है थोड़ा सा खांसी है, खांसी तो हो जाएगी ठीक। हाँ, लेट्स गो। किया बाबा हम लोग ने सरवाइव। से लग रहा था मैं नहीं करूँ, आराम करूँ, नहीं था, ज़रा भी ताकत नहीं था। स्टिल आई मैनेज्ड एंड आई एम प्राउड ऑफ माई सेल्फ। हाँ, बस एक कन्फ्यूज़न है मुझे बताना है। वो बीमार के इसमें मैंने 53 का व्लॉग में 54 व्लॉग डाला है और अभी डायरेक्ट 55 व्लॉग डाला है। तो मुझे अभी कल का व्लॉग मैं फिर से 55 डालूँगा, तो ध्यान मेरे को 54 वाला व्लॉग 53 है और 55 वाला व्लॉग 54 है और अभी ये 55 जो है वो रहेगा। चलो बाय गाइज, आई होप यू लाइक दिस व्लॉग। विल मीट यू अगेन विथ अनदर व्लॉग टुमारो। बाय बाय।